हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम। So today is the third class of the projectile motion. I'm hopeful that you must be revising at your home. Actually start karte hain class ko. Good evening bachcho, good evening Arya. Hope all of you are fine and doing good in your studies. And this year we have got some good achievement that one of my students secured in All India 9th rank in the NEET. This is great for us. Okay, so in previous class we worked on the projectile motion, oblique projectile motion, when a body is projected from the ground. तो आज हम कुछ questions से start करेंगे. Question number one. A bullet is fired. जितना हमने पढ़ा है उस पर हम practice करेंगे. A bullet is fired with a velocity u, making angles 60 degree with the horizontal. The horizontal component, of velocity of the bullet when it reaches the maximum height. Obviously, the question has got how many answer? Four answer. First u, second answer is zero, third answer is root 3 u by 2, and the fourth answer is u by 2. तो अब आप इसे नोट कर लीजिए. अब हम इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करेंगे. देखिए, सबसे पहले आप देखिए बुलेट को कितना वेलोसिटी गिवन है. यू वेलोसिटी गिवन है एट व्हाट एंगल विद द हॉरिजॉन्टल. 60 डिग्री विद द हॉरिजॉन्टल. ओके, 60 डिग्री विद द हॉरिजॉन्टल. लेट्स ड्रॉ इट. Now bullet will reach the point of maximum height here. और जब bullet maximum height के point पर पहुंचती है तो आप जानते हैं vertical component of velocity becomes zero, which was initially u sin 60. It becomes zero due to acceleration due to gravity. The horizontal component of velocity will be u cos 60. That is equal to u by 2, because cos 60 is. अब आप जानते हैं in projectile motion, the question is very simple. In projectile motion,
in projectile motion, horizontal component of velocity, horizontal component of velocity is always constant. तो यहां पे भी जो horizontal component होगा वो u by 2 के equal ही होगा. So the answer is B. So the answer of this question is B. Horizontal velocity never changes. Horizontal velocity never changes. Whatever is the horizontal velocity body has on the ground, the same horizontal velocity the body will have at the highest point also, at every point of the path. There is no change in horizontal velocity. So this is the solution of this question, objective number one. So today we'll do some number of questions on projectile motions, oblique projectile motion. So note it down. तो इस तरह से आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं. So this is a good question based on a great concept. Bahut simple concept tha. In projectile motion, there is no change in horizontal velocity. There is no change in horizontal velocity. So this was the question. Let's go for the question number two. Ye clear ho gaya? Projectile motion mein there is no change in horizontal velocity. No change in horizontal velocity. Question number two. A body is projected from the ground. A body is projected. A body is projected from the ground. देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है. Projected from the ground. एम्स में आया था ये क्वेश्चन. With velocity u. With velocity u. At an angle theta with the horizontal. Theta with the horizontal. At the highest point of the path,
वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्टाइल, वेलोसिटी देखिए लैंग्वेज ध्यान दीजिएगा, वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्टाइल बिकम्स हाफ, वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्टाइल बिकम्स हाफ, देन रेंज ऑफ प्रोजेक्टाइल विल बी, देन रेंज ऑफ प्रोजेक्टाइल विल बी, न्यूमेरिकल्स तो करने पड़ेंगे, विल बी इक्वल टू, आंसर दे सकते हैं 4u square अपॉन 2g, डी नन। अगेन इट इज अ क्वेश्चन टेकन फ्रॉम द एग्जामिनेशन। Body was thrown at an angle theta with the horizontal. Theta with the horizontal. तो ध्यान देना आप। तो जब बॉडी हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंचती है तो देखिए ग्राउंड पर बॉडी की वेलोसिटी के दो कंपोनेंट हैं। अगली क्लास में भी न्यूमेरिकल्स जारी रहेंगे, ये नीट का क्वेश्चन है। जब बॉडी को ग्राउंड से थ्रो किया गया बच्चों, तो आप देखिए उसकी वेलोसिटी के दो कंपोनेंट होंगे, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा और एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा। और आप जानते हैं कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वर्टिकली डाउनवर्ड अप्लाई होता है। ये क्या करेगा, जब बॉडी हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंचेगी, पॉइंट ऑफ मैक्सिमम हाइट पर पहुंचेगी, तो उस समय क्या होता है कि बॉडी की वर्टिकल वेलोसिटी, हमेशा याद रखना इस बात को आप, बॉडी की वर्टिकल वेलोसिटी जीरो हो जाती है। क्या हो जाती है, जीरो। क्यों हुई, व्हाई, क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उसको क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है, पर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी में कोई भी चेंज नहीं होगा। हम इसे लिख देते हैं वेलोसिटी एट टॉप, क्योंकि वर्टिकल देखो भाई, आप लोगों को मैं एक बहुत अच्छी से चीज बताना चाहता हूँ। आर्यन ने सवाल पूछा, आप पिछले कई साल का पेपर उठा ले, अगर हम कंपटीशन की बात करें, लॉजिकल क्वेश्चन 3% आते हैं, कितने, 97% न्यूमेरिकल आते हैं, नंबर वन। नंबर टू, आपका जो 11th का एग्जामिनेशन है वो ऑब्जेक्टिव, तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन कितने आ सकते हैं, चलो मैक्सिमम लगा लिया 10-15% आ सकते हैं, 20% आ सकते हैं, पर न्यूमेरिकल तो पूछेंगे। अब देखिए इस न्यूमेरिकल में कुछ भी नहीं है, यहाँ बॉडी की वेलोसिटी कितनी थी, देखिए मैं आपको समझाना चाहता हूँ। तो न्यूमेरिकल अगर आप नहीं करेंगे तो आपका फिजिक्स मजबूत नहीं होगा। यहाँ बॉडी की वेलोसिटी यू है, ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, लाइफ लॉन्ग आप न्यूमेरिकल करेंगे आपका सब्जेक्ट इजी होता जाएगा। और टॉप पर वर्टिकल वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हो गई वी टॉप, और हम जानते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन में तो हाईएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी मान ली, हमने वी टॉप मान ली, क्योंकि वहां पर तो वर्टिकल वेलोसिटी है ही नहीं, सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है बच्चों। तो अब क्या करेंगे, व्हाट वी शुड डू, तो वेलोसिटी, और आप जानते हैं कि प्रोजेक्टाइल मोशन में देयर इज नो चेंज इन हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, तो वेलोसिटी एट टॉप मस्ट बी इक्वल टू यू कॉस थीटा। और आपको कहा गया है कि वेलोसिटी एट टॉप इनिशियल वेलोसिटी का आधा हो जाती है, हाफ U by 2 is U cos theta. इस फॉर्मूले को आप याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। U से U कैंसिल हो गया, हमें मिला cos theta equal to 1 by 2. Cos theta equal to 1 by 2, तो that implies theta equal to 60 degree. अपना attitude आप concept पर ज्यादा लाइए यहाँ पर। अब रेंज का फॉर्मूला, U square by G sin 2 theta. अब देखिए प्रॉब्लम आएगी, साइन 120, तो साइन 120 की अगर आपको वैल्यू नहीं मालूम है तो ये क्वेश्चन तो भैया नहीं होगा, यू विल नॉट बी एबल टू सॉल्व दिस क्वेश्चन। दिस इज नॉट ए न्यूमेरिकल, दिस इज कॉल्ड अ लॉजिकल कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन। न्यूमेरिकल से भागिए मत, स्टे विद द, if you want to do good
अगर आपको अपने बोर्ड एग्जामिनेशन में 90% चाहिए तो भी आपको न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अब आप देखिए, यस सर, जब हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हमेशा कांस्टेंट होती है तो फिर टॉप की वेलोसिटी हाफ कैसे हो गई? टॉप की वेलोसिटी हाफ कैसे हो गई? हो गई, वो तो हमेशा कांस्टेंट होगा अगर हॉरिजॉन्टल है तो। ये देखो, ये वेलोसिटी की बात कर रहे हैं, यहाँ तो वर्टिकल वेलोसिटी है ही नहीं, सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है। तो सर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो कांस्टेंट होगी, तो यू कॉस थीटा है, क्यों अरे नहीं भैया, होगा? अगर आप पूछेंगे ग्राउंड पे वेलोसिटी कितनी है, बोलो बोलो कितनी है, यू हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी कितनी है? जीरो जीरो कहाँ है, ये भी तो है, कंट्रीब्यूट नहीं करेगा ये। हॉरिजॉन्टल तो बच गया ना, वर्टिकल जीरो हो गया, तो हाईएस्ट वेलोसिटी क्या होगी? हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी के इक्वल यस सर। ये होता है। ये देखिए, यहाँ पे जो लैंग्वेज है ना, देखिए वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्टाइल क्या कहा गया, ध्यान देना इसको, वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्टाइल, हॉरिजॉन्टल के बारे में बोल ही नहीं रहे, वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्टाइल। दिस इज द क्वेश्चन टेकन फ्रॉम द वन ऑफ द ऑल इंडिया एग्जामिनेशन। अब देखिए कुछ थ्योरी करते हैं, पिछली क्लास में हमने पाथ डेवलप कर लिया था, इक्वेशन ऑफ पाथ डेवलप कर लिया था, रेंज का फॉर्मूला डेवलप कर लिया था, और याद है आपको हम लोगों ने मैक्सिमम हाइट का भी फॉर्मूला डेवलप कर लिया था। सूर्यांशु भैया, प्रोजेक्टाइल मोशन में वेलोसिटी क्या होगी? अब देखिए मैं आप लोगों को समझाता हूँ। ये जैसे एक बॉडी को हमने थ्रो किया, ये बॉडी ऐसे जा रही है, अब मान लो यहाँ इसकी वेलोसिटी है 10 और ये भी ये है मान लो 12, तो जैसे जैसे बॉडी ऊपर जाती जाएगी ये तो बदलेगा नहीं, पर ये क्या हो जाएगा, कम होता जाएगा, और हाईएस्ट पॉइंट पर ये क्या हो जाएगा, जीरो। अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर वेलोसिटी कितनी है, यहाँ वेलोसिटी को कंट्रीब्यूट करने वाले दो हैं, एक 10 है और एक 12 है, वेक्टर लगा दिया। अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ वेलोसिटी कितनी है, तो वेलोसिटी को कंट्रीब्यूट करने वाले दो हो गए, 8 और 10। अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ वेलोसिटी कितनी है, वर्टिकल तो जीरो हो गई। अब आपको शायद समझ में आ गई होगी मेरी बात, यहाँ वेलोसिटी कितनी, 10। तो हाईएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी का सिर्फ एक ही कंपोनेंट बच जाता है, जिसे हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। इसलिए हाईएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी होगी, देखिए मैंने आपको निकाल के बता दिया। अब तो समझ में आया होगा बच्चों को कि नहीं आया, ये बता दो, मेरे ख्याल से आप तो समझ में आ जाना चाहिए, नहीं तो और आ गया सर। हमें अगली स्लाइड में और कोशिश करते हैं। ऐसा क्या है, आपको तो समझाना है हमें कैसे भी। जब हम बात करते हैं बच्चों प्रोजेक्टाइल की वेलोसिटी की बात करते हैं, और सूर्यांशु ने बोला था बिल्कुल समझ नहीं आया, भैया बताओ समझ में नहीं आया तो हम और इसको एक्सप्लेन करेंगे। वेलोसिटी का मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल वेलोसिटी नहीं होता, तो हमेशा याद रखिए, देखिए एक चीज आप याद रखिए, अब मैं आपकी प्रॉब्लम समझ गया। वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्टाइल देखिएगा इक्वल टू हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी का स्क्वायर प्लस वर्टिकल वेलोसिटी का स्क्वायर, ये बात आप ध्यान रखिए, अब क्लियर होना चाहिए। हाँ एक बार पिछली स्लाइड शो कर देते ना, पहले आप इसको समझ लीजिए फिर हम पिछली स्लाइड शो करते हैं, ठीक। आप नोट कर लीजिए आराम से, हम एक बार पढ़ेंगे और जबरदस्त पढ़ेंगे। Approximately about some 80 or 90 of my students जो मेरे साथ आने अकेडमी में अटेस्ट थे, they have cleared the NEET examination, और कुछ मेरे पर्सनल बैचेस के थे, उनमें से एक बच्चे की 9th रैंक आई है, बहुत अच्छा लगता है, it gives you immense satisfaction। तो ये देखिए ये आपका, अब आपने इसे नोट कर लिया इस स्लाइड को, है ना, तो हम आगे बढ़ जाते हैं। तो वेलोसिटी का कांसेप्ट जरा समझ लो आप, वेलोसिटी का मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल नहीं, प्रोजेक्टाइल की वेलोसिटी दो चीजों से डिसाइड होती है,
या तो ये हॉरिजॉन्टल से डिसाइड होती है और वर्टिकल से। अब आप इसे नोट कर लीजिए। अब ये मेरे ख्याल से, मुझे लगता है कि अब हम इसको बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। ओके, नाउ यू कैन नोट इट डाउन। ओके, सो प्लीज नोट डाउन। तो वेलोसिटी के बारे में हमेशा ये बात ध्यान रखना कि वेलोसिटी, जब हम प्रोजेक्टाइल की बात करते हैं तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी भी चाहिए, वर्टिकल भी वेलोसिटी चाहिए। और हाईएस्ट पॉइंट पे बच्चों हमारा वर्टिकल वेलोसिटी क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है और बच जाता है सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी। इसलिए हाईएस्ट पॉइंट पे जो वेलोसिटी होगी वो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी के इक्वल होगी। ठीक है, अब इसको आपने नोट कर लिया। अब हम एक छोटा सा डेरिवेशन करेंगे, लॉजिकल क्वेश्चंस में हमारे को मदद करेगा, ध्यान दीजिएगा। ओके, आप लोगों ने इसे नोट कर लिया। ठीक है, देखिए रिलेशनशिप बिटवीन रेंज पूछा जा सकता है एंड मैक्सिमम हाइट। अब देखिए मैक्सिमम हाइट होती है एच मैक्सिमम, फॉर्मूला याद आया, यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाय 2g। और रेंज होती है यू स्क्वायर बाय जी 2 sin थीटा cos थीटा। तो एक काम करो, ये इक्वेशन 1 है और ये इक्वेशन 2 है। हम क्या करते हैं, इक्वेशन 1 को हम 2 से डिवाइड कर देते हैं। ध्यान दीजिएगा, h मैक्सिमम डिवाइडेड बाय, ये तो हो गया लेफ्ट हैंड साइड। अब राइट हैंड साइड u स्क्वायर sin स्क्वायर थीटा अपॉन 2g अपॉन u स्क्वायर बाय g 2 sin थीटा cos थीटा, ये तो कैंसिल हो गया। देखो और क्या कैंसिल हो रहा है, ये भी u स्क्वायर भी कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो अब जी भी कैंसिल हो गया, तो अब यहाँ बचेगा क्या, व्हाट इज लेफ्ट, ये देखिए sin स्क्वायर थीटा अपॉन, ये 2 नीचे जाएगा, ये देखो ये 2 और 2, जरा आप इसको ध्यान देना, ये 2 है यहाँ पर और ये 2 है, जब डिनोमिनेटर में आएगा तो ये बन जाएगा, नाउ इट विल बिकम 4, ये देखो। इसलिए मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ, और साइन थीटा कॉस थीटा, साइन थीटा साइन स्क्वायर थीटा को कैंसिल करेगा, तो साइन थीटा अपॉन 4 कॉस थीटा, तो 4 टाइम्स ऑफ 4 को हम लेफ्ट हैंड साइड में ले गए, एच मैक्सिमम डिवाइडेड बाय रेंज इक्वल टू साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा। तो ये साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा कितना हो गया, अब देखिए मैं इसको थोड़ा अच्छे से लिख देता हूँ, लेट मी राइट इट मोर प्रॉपर वे, इक्वल टू टेन थीटा। सो दिस इज द रिलेशनशिप विच यू मस्ट रिमेम्बर, दैट इज द रिलेशनशिप बिटवीन मैक्सिमम हाइट एंड रेंज। तो आप इसको नोट कर लीजिए और मुझे बताइए आपने नोट कर लिया। आई एम एंजॉयिंग दीज क्लासेस, मुझे तो बहुत मजा आ रहा है, और अगर आप सीख रहे हैं तो डबल मजा है। इस डेरिवेशन को याद रखिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ओके बेटा, आपने नोट कर लिया। आप देखो, मैं आप लोगों को सिर्फ एक चीज बताना चाहता हूँ, आप किसी से भी पढ़िए, मुझसे पढ़िए, किसी से भी पढ़िए, इससे फर्क नहीं पड़ता। आप किसी भी बुक से पढ़िए, इससे भी फर्क नहीं पड़ता, पर आप पढ़िए, इससे फर्क पड़ता है। और आप अच्छे लेवल पे सब्जेक्ट को इम्प्रूव करिए। ये सब्जेक्ट उतना टफ नहीं है जितना लोग बोलते हैं। अगर आप किसी को ये अब फॉर्मूला नहीं मालूम है तो फिर उसके लिए प्रॉब्लम आ जाती है। देखिए कैसे,
मैं आपको एक क्वेश्चन करके बताता हूँ. ओके, बॉडी देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन इज प्रोजेक्टेड. अ बॉडी इज प्रोजेक्टेड फ्रॉम द ग्राउंड एट एन एंगल थीटा विद द हॉरिजॉन्टल If range of body is 4 times of the maximum height, आपकी रिफ्रेशर बुक्स में ही ऐसे क्वेश्चन मिल जाएंगे, आपको सॉल्व करना चाहिए. 4 times of the maximum height, then angle of projection, is 4 times of the maximum height, then angle of projection is. Given that range is 4 times of maximum height. So tan theta equal to 1. और आप जानते हैं 1 किसकी वैल्यू होती है, 45 डिग्री. देयरफॉर थीटा इज 45 डिग्री. बट इफ यू हैव टू राइट डाउन इन योर स्कूल एग्जामिनेशन तो आपको सबसे पहले इस फॉर्मूले को डिराइव करके बताना पड़ेगा, देन ओनली यू कैन यूज इट. सो प्लीज नोट इट डाउन. वेरी सिंपल क्वेश्चन वंस यू नो द फॉर्मूला. उसको आप नोट कर लीजिए, मुझे बता दीजिए कि आप नोट कराए. ओके, तो आपने इसे नोट कर लिया. चलिए तो अब हम आप समझ गए, ये बहुत आसान था. दिस वाज वेरी इजी. इस तरह से हम ऐसे क्वेश्चंस को कर सकते हैं. अब देखिए, वन ऑफ द क्वेश्चन विच केम इन द एम्स एग्जामिनेशन, लेट मी सॉल्व फॉर यू. अ बॉडी is projected from the ground with velocity u and at an angle
theta with the horizontal. If range of body is 2 times of the maximum height, then find the range of body. Find the range of body. ठीक है, तो अब इसको सॉल्व करेंगे. हमारे पास फॉर्मूला है tan theta equal to 4 times of maximum height upon range. It is given that range is 2 times of maximum height. कैंसिल हो जाएगा, तो tan theta की वैल्यू आ गई 2. अब देखिए, हमें एक ट्रायंगल बनाना पड़ेगा. 10th क्लास की याद दिला दी आपको. tan थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर 2 है, बेस 1 है, तो ये आ गया रूट 5. अब हम जानते हैं कि रेंज इज u स्क्वायर बाय g. एक मिनट, लेट मी करेक्ट इट. टू, इट इज अ टफ क्वेश्चन. 2 sin थीटा cos थीटा. तो अब हम क्या करेंगे, ट्रायंगल से साइन थीटा निकालेंगे. ट्रायंगल दिख रहा है आपको, साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, 2 अपॉन रूट 5. कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, 1 अपॉन रूट 5. तो 2 इंटू 2 4 हो जाएगा. यू स्क्वायर रूट 5 इंटू रूट 5, दैट इज 5 जी. दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन. A very nice question. You can note it down. आप इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए. तो ये आ गया आपका आंसर. अ वंडरफुल क्वेश्चन. सिंपल है, आपको बस फॉर्मूले याद रखने हैं. तो वंस यू नोट इट डाउन, तो प्लीज टेल मी. रेंज गिवन है, रेंज इज गिवन दैट 2 टाइम्स ऑफ मैक्सिमम हाइट. तो देखिए, रेंज को मैंने लिख दिया 2 टाइम्स ऑफ इस मैक्सिमम हाइट, इट इज गिवन. और कुछ नहीं किया, और मैं यहां लिख देता हूं फॉर योर कन्वीनियंस, गिवन दैट रेंज इज 2 टाइम्स ऑफ एच मैक्सिमम. बस इसी को मैंने यहां यूज किया. और मुझे tan थीटा की वैल्यू आ गई, और मैं अच्छे से जानता हूं कि रेंज के फॉर्मूले में क्या है, sin थीटा है और cos थीटा भी है. तो मुझे तो tan थीटा मालूम है. नाउ आई नो द वैल्यू ऑफ tan थीटा. तो मैं sin थीटा cos थीटा कैसे निकालूंगा, तो मैं एक ट्रायंगल बनाऊंगा. तो अब आप इसको देखिए ध्यान से, लुक एट दिस ट्रायंगल. tan थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये रहा परपेंडिकुलर और ये रहा बेस. फिर पाइथागोरस यूज किया मैंने, पाइथागोरस यूज करके हाइपोटेन्यूस निकाल लिया. ठीक है, पाइथागोरस यूज करके मैंने हाइपोटेन्यूस निकाल लिया. अब मेरा ट्रायंगल तैयार है. नाउ माय ट्रायंगल इज रेडी. नाउ बाय यूजिंग दिस ट्रायंगल आई कैन फाइंड साइन थीटा.
Just see this. इस ट्रायंगल को यूज करके मैं कॉस थीटा भी कैलकुलेट कर सकता हूं। ये देखिए आई एम जस्ट कैलकुलेटिंग कॉस थीटा। अब क्लियर हो गया आपको? समवन हैज आस्क्ड मी दिस क्वेश्चन, है ना? तो क्लियर हो गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर ये चलते हैं और अगला क्वेश्चन ले रहे हैं हम जेई मेंस के एग्जामिनेशन से। इट इज वन ऑफ माय फेवरेट क्वेश्चन एंड आई यूज टू ऑलवेज सॉल्व इन माय ऑल क्लासेस। जब ये आया तो मैं बहुत खुश था कि भाई मैं इतने साल से करा रहा हूँ कि कभी ना कभी ये रिपीट होगा, तो ये एग्जाम में आया फिर। अगर किसी ने नोट नहीं किया तो आप इसे नोट कर सकते हैं। ओके ठीक है बेटा, अब आपने इसे, कभी कभी क्या होता है हम स्लो हो जाते हैं, तो अब आपने इसे नोट कर लिया। देखिए हम अगला क्वेश्चन कर रहे हैं, तो आज की क्लास में हम कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। तो देखिए अ बॉडी, अच्छा क्वेश्चन है, इज प्रोजेक्टेड फ्रॉम द ग्राउंड। एट एन एंगल थीटा विद द हॉरिजॉन्टल। If time of flight is 5 seconds, ध्यान दीजिएगा, and range is 200 meters. तो एग्जाम में ऐसे पूछा गया था, an arrow is projected. Body की जगह word use किया गया था arrow. Find, हालांकि इस एग्जाम में एक ही क्वेश्चन पूछा गया था मैक्सिमम हाइट का, लेकिन अब हम यहां पर कई चीजें निकालेंगे। इनिशियल हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, इनिशियल हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, दूसरा क्वेश्चन हम करेंगे इनिशियल वर्टिकल velocity, third initial velocity of projectile, initial velocity of projectile, fourth maximum height, of projectile, take g equal to 10 meter per second square. So note it down this question. इसको आप नोट कर लीजिए।
वेरी नाइस क्वेश्चन। अब देखिएगा आप इसका सॉल्यूशन देखिएगा, बहुत अच्छा है। और जी की वैल्यू हमें कितनी लेनी है, 10 मीटर पर सेकंड। अब हमें दो चीजें याद रखनी है, एक तो हमारे को गिवन है, वी आर गिवन दैट टाइम ऑफ फ्लाइट इज 5 सेकंड। टाइम ऑफ फ्लाइट कितना गिवन है हमारे को, 5 सेकंड। और रेंज 200 मीटर। बस इसी दो डेटा को हमें यूज करना है। So we are given time of flight and range. So chaliye, let's move to the next slide and we will solve this. अब देखिए, time of flight दिया हुआ है 5 सेकेंड और ये होता है 2u sin theta by g. g की वैल्यू 10 होती है, रख दी। सो इनिशियल वर्ड u sin थीटा क्या आ गया, इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी। सो इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी इज 25। अब देखिए रेंज होती है u स्क्वायर बाय g 2 sin theta cos theta। तो देखो इसको क्या करो, इसको ऐसे लिखो 2u sin theta by g, ध्यान देना, व्हाटएवर आई एम डूइंग, इनटू u cos theta। हम इसको लिख सकते हैं, देखिए u इनटू u क्या कितना होगा, u स्क्वायर होगा। अब हमें रेंज दी गई है 200 और ये टाइम ऑफ फ्लाइट भी गिवन है हमारे को 5 सेकंड। इससे हमें मिल जाएगा u cos theta। What we will get it? We will get it u cos theta. So we will write here u cos theta. So it will cancel 200 how many times? 40 times. So u cos theta is 40. Initial horizontal velocity, initial horizontal velocity is 40. So this is equation number 2. Isko note kar lijiye. It is a very good question. Ye dekhiye. ये हो गया टाइम ऑफ फ्लाइट 2u sin theta by g। अब आप देखिए 2u sin theta by g की वैल्यू कितनी दी हुई है, व्हाट वैल्यू हैव वी आर गिवन फॉर टाइम ऑफ फ्लाइट, सो दैट इज 2u sin theta by g इक्वल टू हाउ मच वी आर गिवन 5। हाउ मच वी आर गिवन 5। तो ये आ गया हमारा आंसर, इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी आ गई, इनिशियल हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी आ गई। सो प्लीज नोट इट डाउन। ये भी निकाल लिया। अब हमने दो इक्वेशन बना लिए, एक u cos थीटा का इक्वेशन बन गया हमारे पास और एक u sin थीटा का इक्वेशन बन गया। तो लेट्स मूव फर्दर। Okay. Now,
व्हाट वी आर डूइंग. अब हमारे पास कितने इक्वेशंस हो गए स्टूडेंट्स, दो इक्वेशंस हो गए. तो पहला इक्वेशन था हमारा यू साइन थीटा, यू साइन थीटा, एक मिनट लेट मी राइट प्रॉपरली, यू साइन थीटा इक्वल टू 25 फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन यू कॉस थीटा इक्वल टू 40. व्हाट वी शुड डू, स्क्वायरिंग एंड एडिंग, 1 स्क्वायर प्लस 2 स्क्वायर, यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, यू स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा, 25 स्क्वायर प्लस 40 स्क्वायर. सो टेक कॉमन साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है. तो अब इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, 625 प्लस 1600, एंड यू नो दैट साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज वन, सॉरी, सो इट विल कम एज, नाउ ऐड 625 एंड 1600 को ऐड कर देते हैं, तो 2 5 2 6 6 12 2 1 2 2 5, so the velocity will be root of 2 2 2 5. Now if we divide first equation by second equation, we get u sin theta divided by, pucha nahi gaya fir bhi hum nikal sakte hain, u cos theta is 25 by 40, 5 se cancel kar dijiye, 5, this is 8, u ko bhi cancel kariye, to ye ho jayega 10 theta 5 by 8. Ab bacha maximum height, तो भाई मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला हमें मालूम है, u स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाय 2 से, u साइन थीटा का ये दिया 25 का स्क्वायर और g की वैल्यू रख दी हमने 10, तो 25 इनटू 25 अपॉन 2 इनटू 10, 5 से कैंसिल कर दीजिए, तो मैक्सिमम हाइट विल बी 125 divided by 4 meter. So this way, this is a one of the very nice question, a good question in the examination. And let me tell you, आप दो साल बाद इसे समझेंगे मेरी बात को, उससे अच्छा आप अभी समझ लें. The soul of physics is numerical. Body में से soul हटा दे तो body में बचता क्या है? Nothing. The heart of physics is numerical. अगर आपको फिजिक्स का थ्योरी भी अच्छे से समझना है तो आपको न्यूमेरिकल करना पड़ेंगे, और अगर आप नहीं करोगे तो फिर आपको फिर प्रॉब्लम आएगी, दो साल बाद आपको पता चलेगा. उससे अच्छा आप इस इन चीजों को अभी हम क्या कर ले, करेक्शन पे ले आए. इंपॉर्टेंट है एटीट्यूड, अप्रोच बदलिए. क्या बदलिए? अप्रोच. So this is one of the best questions. One of the best questions. अब इसमें कुछ theorems भी हैं projectile motion में, वो भी हमें करनी है. हाँ, heart और soul दोनों एक होता है. Important point ये है कि numerical करना जरूरी है. आप heart मान के करें या soul मान के करें या mind मान के करें. Important है that we should practice the numerical. अब एक theorem है projectile motion पे, 11th के school examination में बहुत पूछी जाती है, competition में भी बहुत पूछी जाती है. तो सूर्यांशु कुछ ना कुछ तो करता ही है, जैसे मैं हंस दूँ. That's good. One day will come, and then we will meet physically, and that will be a very nice time. I used to visit so many cities. So, ये
कुछ ठीक होगा तो मैं कई जगह जाऊंगा. इफ आई रीच योर प्लेस आई विल डेफिनेटली कॉल यू अप. तो ये देखिए ये हमारा आंसर आ गया. अब हम एक इम्पोर्टेंट थ्योरम कर रहे हैं. दो है थ्योरम, आज हम पहली थ्योरम ले लेंगे. इफ वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्टाइल If velocity of projectile remains same, then prove that range is maximum for 45 degrees. Important. अब देखिए रेंज का फॉर्मूला क्या है. यू स्क्वायर बाय जी साइन 2 थीटा. अब देखिए यहाँ वेलोसिटी के बारे में कुछ भी नहीं हमें करना है. वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं है. वो बोल रहे हैं एंगल निकालो. फाइंड दैट एंगल फॉर विच द रेंज इज मैक्सिमम. अब देखिए मैक्सिमम वैल्यू आपने भी पढ़ा होगा. मैक्सिमम वैल्यू ऑफ साइन 2 थीटा, साइन का कोई सा फंक्शन हो, इज इक्वल टू 1. क्योंकि साइन की मैक्सिमम वैल्यू किसके इक्वल होती है? 1 के इक्वल होती है. देयरफॉर द मैक्सिमम रेंज विल बी यू स्क्वायर बाय जी एंड फॉर साइन 2 थीटा इक्वल टू 1. 1 is the value of sine 90 degree. Therefore, sine 2 theta is sine 90 degree. 2 theta is 90 degree. Theta is 45 degree. अब देखिए, ये 45 degree को specially bio students को बोल रहा हूँ. Pi by 180 से multiply करो. आंसर रेडियन में आ जाएगा. किससे मल्टीप्लाई करो? पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई करो. तो थीटा को हम बोल सकते हैं पाई बाय 4 और पाई बाय 4 रेडियन. सी स्टैंड्स फॉर रेडियन और 45 डिग्री और 45 डिग्री. तो ये तो आपका आंसर हो गया थ्योरम नंबर 1. A short theorem is there, but very important. So note it down. अब आप इसको नोट कर लीजिए. C stands for radian. Okay. ओके और 45 डिग्री. ओके So, noted down. तो दो थ्योरम है प्रोजेक्टाइल मोशन में. तो मैं वन बाय वन आपको दोनों थ्योरम्स बता देता हूँ. अब देखिए थ्योरम नंबर 2. Two bodies are projected from the same point
with same velocity, but at an angle alpha and beta respectively. Prove that they will have the same range. Most important, if alpha plus beta is pi by 2, or you may say that alpha plus beta is 90 degree. Alpha plus beta is 90 degree. तो चलिए आप इसको सॉल्व करते हैं. अब देखिए, फर्स्ट बॉडी को हमने कितनी वेलोसिटी दी, यू, और एंगल कितना दिया, अल्फा. सपोज करा इसकी रेंज हो जाएगी यू स्क्वायर बाय जी साइन 2 अल्फा. और ये तो फर्स्ट बॉडी हो गई. अब सेकंड बॉडी को हमने सेम वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया, ठीक है, पर एंगल क्या है, बीटा है. उसकी रेंज क्या हो जाएगी, u स्क्वायर बाय g साइन 2 बीटा. पर हमें गिवन है कि अल्फा प्लस बीटा 90 डिग्री है, तो बीटा को हम लिख सकते हैं 90 माइनस अल्फा. तो यहां पे हम क्या करेंगे, बीटा की वैल्यू रख देंगे 90 माइनस अल्फा. अब बीटा की वैल्यू 90 माइनस अल्फा रख ली, 2 को मल्टीप्लाई करिए, साइन 180 माइनस 2 अल्फा. और आपको मैं बताना चाहता हूँ कि साइन 180 माइनस थीटा हमेशा साइन थीटा के इक्वल होता है. तो R2 इक्वल टू यू स्क्वायर बाय जी, ये हो जाएगा साइन 2 अल्फा के बराबर. सो R2 इक्वल टू R1, मोस्ट इम्पोर्टेंट. सो प्लीज नोट इट डाउन, दिस इज मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट. तो इसको अब हम थोड़ा ऐसे भी समझेंगे, अगर दो बॉडीज को हम सेम वेलोसिटी से प्रोजेक्ट करें, दो वेलोसिटीज, दो बॉडीज को हम सेम वेलोसिटी से प्रोजेक्ट करें, और उनके एंगल ऑफ प्रोजेक्शन का समेशन, उनके एंगल ऑफ समेशन का प्रोजेक्शन 90 डिग्री हो, कितना हो 90 डिग्री हो, तो उनकी रेंज क्या होगी, सेम होगी. उनकी रेंज क्या होगी, सेम होगी. अब मैं आपको इसका एक एग्जांपल भी दे सकता हूँ. मान लीजिए पहली बॉडी को हमने 15 डिग्री के एंगल पर प्रोजेक्ट किया. कितने एंगल पर प्रोजेक्ट किया, 15 डिग्री के एंगल पर प्रोजेक्ट किया. और सेकंड बॉडी को हमने 75 डिग्री के एंगल पर प्रोजेक्ट किया. कितने एंगल पे, 75 डिग्री. ओके, जरा इसे ऐड करके देखो आप, 15 और 75 को ऐड करिए, इतना आया, 90 आया ना. तो इन दोनों के रेंज सेम हो गए. मैं नहीं बोल रहा हूँ, थ्योरम बोल रही है कि अगर इफ द सम ऑफ एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, इफ सम ऑफ एंगल ऑफ प्रोजेक्शन इज 90 डिग्री, इफ सम ऑफ एंगल ऑफ प्रोजेक्शन इज 90 डिग्री, देन दे विल हैव सेम रेंज, देन दे विल हैव सेम रेंज. प्लीज है, दिस मार्केट, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको नोट कर लो आप, ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है. आप बायो केमिस्ट्री मैथ्स फिजिक्स किसी भी सब्जेक्ट को पढ़े, टोटलिटी में पढ़े, पूरा पढ़े, और मजे से एग्जाम देने जाए और अच्छे नंबर, कॉन्सेप्ट पे बहुत ध्यान दीजिए. सेम रेंज. अब जैसे देखिए कि एक बॉडी को हमने 30 डिग्री पर प्रोजेक्ट किया और दूसरी बॉडी को हमने 60 डिग्री पर प्रोजेक्ट किया, और दोनों को हमने सेम वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया, तो बताइए किसकी रेंज ज्यादा होगी. दोनों की रेंज सेम होगी, क्योंकि सम ऑफ एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कितना है, सम ऑफ एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कितना है, 90 डिग्री हो. तो प्लीज नोट इट डाउन दिस. Tell me.
So this is most important. सर पिछली क्लास का वीडियो ऐप पे नहीं आया सर अभी तक. अभी आ गया देखो. अभी डाल दिया आपकी क्लास लेते लेते ही डाल दिया सेकंड कंप्यूटर पे. आप देखो आ गया. सर ऐप को लॉगिन कैसे करना है? निखिल बोल रहे हो? यस सर. निखिल एक नंबर नोट करो. यस सर. 797. यस सर. ठीक है 797 410. जी 6882. ये मुझे कॉल करो अभी 5 मिनट बाद. यस सर. मेरे को कॉल करो मैं बता देता हूँ. ओके सर. 5 मिनट बाद करना है ना. ओके टेक केयर.